प्रधानमंत्री जन औषधि केंद्र में अश्वगंधा टैबलेट प्राप्त हो रही है, जो कि 60 टैबलेटों का एक डब्बा है। अश्वगंधा खाने से आपके शरीर में स्फूर्ति आती है, आपके शरीर में रोग प्रतिरोधक क्षमता बढ़ती है। अश्वगंधा आपके शरीर को बलिष्ठ बनाता है। तो अश्वगंधा टैबलेट से आपका दिमाग भी शांत रहता है। अश्वगंधा टैबलेट में 250 mg की एक टैबलेट है, जो कि अश्वगंधा है। अश्वगंधा का सेवन दिन में 2 बार आप कर सकते हैं, सुबह शाम। और यह बहुत ही कम पैसे की है, 50 रुपए के 60 टैबलेट है। अगर प्रधानमंत्री जन औषधि केंद्र के अलावा आप कहीं और से अश्वगंधा टैबलेट प्राप्त करते हैं, तो उसका आपको अधिक मूल्य चुकाना हो सकता है। अश्वगंधा के कई लाभ हैं, हमने कुछ लाभ आपको बताए हैं। यह शरीर की इम्यून सिस्टम, रोग प्रतिरोधक क्षमता को भी बढ़ाता है। दिमाग के लिए भी फायदेमंद है। शरीर को मजबूत बनाने के लिए भी यह यूज किया जाता है। आयुर्वेदिक मेडिसिन है। अपने डॉक्टर की सलाह पर इसे आप खा सकते हैं।